तो भाई लोग आप लोग इस वक्त देख सकते हैं कि मेरे पीछे जो है ना हमारा जो ब्रिज था, जो पुल बना हुआ था यहाँ पे, वो टूट चुका है, तकरीबन गिरने वाले हैं क्योंकि सैलाब की ज़िद में है। और अभी हम लोग दूसरे रास्ते अख्तियार कर रहे हैं। ये अभी पहला कैंप है हमारा, ये दूसरा कैंप है। कल कैंप हमने अस्कोली में गुजारा था, दूसरा कैंप अभी हमारा जो है ना ये जुला में है। तो जुला वाला जो ब्रिज है वो टूट गया है, तो अभी हम दूसरे रास्ते से जा रहे हैं। तो अल्लाह करे कि ये रास्ता आसान और अच्छा हो, तो देखते हैं। तो भाई लोग वो जो दूसरा जो रास्ता था, वो रास्ता भी जो है ना बहुत ख़तरनाक है और बहुत टूट का शिकार है, क्योंकि पुराना रास्ता है और अभी यहाँ रस्सी लगाए हुए हैं इन्होंने। तो अभी आप देख सकते हैं कि मेरे साथ ये पोर्टर्स हैं और ये अपने सामान और हमारे सामान दोनों लेकर अब यहाँ से गुज़रने वाले हैं। ये देखे पूरा जो है ना दरिया नीचे लग के ज़्यादा पानी आया है, तो ये रास्ता पूरी तरह से ख़राब हो गया है। आप सब देख सकते हैं अभी ये जाएंगे रस्सी पे, तो ये भाई लोग रस्सी लगा के अब ये रास्ता ये हालात है भाई यहाँ पे। और ये भाई लोग देखे सामान लेके आ रहे हैं भाई। भाई लोग इतने मुश्किल और ख़तरनाक रास्ते को अबूर करने के बाद अभी आपका भाई जो है ना, अल्लाह करे कि आगे रास्ता ठीक हो और हम अपनी पहले स्टेज पे सही तरीके से पहुंच जाए। और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अपनी पूरी टीम को जो है ना सही तरीके से निकाला इस तरफ, क्योंकि मेरे साथ जो मेरी टीम है वो फुली प्रोफेशनल है और बड़े अच्छी तरीके से हमने इसको जो है ना इस मसले का हल निकाला है। रस्सी डाला लेकिन था ख़तरनाक, लेकिन हमने ये रास्ता अबूर कर दिया। तो अब मेरी टीम आगे जा रहे हैं